खांसी छोटी लगती है पर चैन भी छीन लेती है। रात भर की करवटें, गले की जलन और काम पर ध्यान ही नहीं रहता। लेकिन अब हर घर की पसंद आरडी कॉफ सिरप, आयुर्वेद की ताकत से बना, जिसमें है तुलसी, मुलैठी, अदूसा, पिप्पली और सोंठ जैसी असली जड़ी बूटियों का भरोसा। ये सिर्फ खांसी को दबाता नहीं, उसकी जड़ पर काम करता है। चाहे सूखी खांसी हो, कफ वाली खांसी, एलर्जी हो या सर्दी, आरडी कॉफ सिरप देता है तेज और राहत देने वाला असर। बड़ों के लिए सुरक्षित, बच्चों के लिए भी सौम्य। ना चक्कर, ना नींद, बस आराम और सुकून। आरडी कॉफ सिरप, हर घर की हेल्थ किट का भरोसेमंद साथी। अपनाइए आयुर्वेद की शक्ति और कहिए खांसी को हमेशा के लिए अलविदा।